देखें जब ये ब्रेकिंग करती है ना तो रेड कलर का इशारा आता है। ये देखिए इसने बताया 10 नंबर हेड में ये ब्रेकिंग कर चुका है, ये धागा तोड़ दिया इसने। ये देखें ये भाई धागा डाल रहा है। बहुत ही प्यारी मशीन है माशाल्लाह, बहुत ही प्यारी मशीन है। और ये डिज़ाइन देख सकते हो मल्टी सीक्वेंस के साथ।
वर्किंग करते हुए एम्ब्रॉयडरी मशीन, बहुत ही सारी मशीन है। ये आप देख सकते हैं सब कलर जो हमने मशीन के ऊपर तैयार किए हैं, ये आपको दिखा रहे हैं सब कलरों की वीडियो। और इनके ऊपर मुख्तलिफ कलर के धागे चलाए हुए हैं, एम्ब्रॉयडरी की हुई है। ये देखें, ये सी ग्रीन कलर है, बहुत ही प्यारा कलर है। और ये देखें माल्टा कलर ऑरेंज, ये भी बहुत प्यारा कलर है। ये देखें ऑरेंज कलर बहुत ही खूबसूरत है और बहुत ही प्यारा कलर है। ये देखें सी ग्रीन कलर है, ये पिस्ता कलर है, ये चूहा कलर है, और ये जामुनी कलर है, और ये ब्लैक कलर है, और ये देखें पिंक कलर है, और सबसे नीचे मेहंदी कलर है। ये देखें सब कलर आप देख सकते हैं। माशाल्लाह बहुत ही प्यारे कलर है और बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन के साथ तैयार हुए हैं। ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, ये बहुत ही प्यारे कलर है माशाल्लाह। ये देखें ब्लैक कलर।